बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। दरूदुस्सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। हज़रात गिरामी, हम आपको अपने यूट्यूब चैनल इस्लामिक पाथ ट्यूब में खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि आप तमाम अहबाब जानते हैं कि हम इस चैनल के तवस्सुत से आप तक इस्लामी कंटेंट जिसमें बिलखसूस ख्वाबों की ताबीर पहुंचाते हैं, तो आज एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं ख्वाब की ताबीर के साथ, और वो है ख्वाब में खांसने की ताबीर या ख्वाब में खांसी करना। तो हज़रात गिरामी, इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हैं और उन मुख्तलिफ़ सूरतों की मुख्तलिफ़ ताबीरें हैं। जैसा कि ख्वाब में खांसना, ख्वाब में खांसते वक्त बलगम का आना, ख्वाब में तर खांसी करना, ख्वाब में खांसी के दौरान खून आना, ख्वाब में खांसी का गले में रह जाना। बात गिरामी, अब अगर आप इन तमाम सूरतों की ताबीर जानना चाहते हैं तो आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें। और जो हज़रात हमारे चैनल पर नए हैं या जिन्होंने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो उनसे गुजारिश है कि चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली तमाम नई वीडियोस सबसे पहले आपको मिलती रहें। तो हज़रात गिरामी, आपका इंतहाई कीमती वक्त ज़ाया किए बिना चलते हैं हम अपने मौजू की जानिब के ख्वाब में खांसना। तो हज़रत जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स ख्वाब में ख़ुद को खांसता हुआ देखे तो दलील है कि इसे बादशाह वक्त या हुक्मरान से तकलीफ़ पहुँचेगी। तो हज़रात गिरामी, इसी तरह एक और सूरत के ख्वाब में खांसते वक्त बलगम का निकलना, ये दलील है कि किसी के आगे मौजूदा बला या मुश्किल हालात की शिकायत करेगा या उस माल की शिकायत करेगा जो ज़ाया हो गया होगा। इसी तरह ख्वाब में तर खांसी करना, साहिब ख्वाब अगर ख्वाब में तर खांसी देखे तो दलील है कि वो अपनों से खुश ना रहेगा, वो अपनों से रंज पाएगा, वो अपनों से तकलीफ़ पाएगा। अल्लाह ताला हम सबको मुश्किल हालात से बचाए। तो जो हज़रत ये ख्वाब देखें वो सदका करें। इसी तरह खांसी में खून देखना, आप ऐसा ख्वाब देखते हैं कि ख्वाब में आप खांसते हैं और खांसी में खून नज़र आता है, तो हज़रात गिरामी ये दलील है कि साहिब ख्वाब अपने बेटों से खुश ना रहेगा और अपने बेटों से उसे शिकायत होगी। इसी तरह हज़रात गिरामी, एक और सूरत का खांसी का गले में रह जाना, मतलब आपको खांसी आती है, आप खांसी करना चाहते हैं मगर आप मुकम्मल तौर पर खांसी नहीं कर पाते, तो खांसी गले में रह जाती है। अगर आप ऐसा ख्वाब देखें तो हज़रत इब्राहीम किरमानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अगर कोई शख्स ख्वाब देखता है कि इसे खांसी आई मगर गले में रह गई, तो ये दलील है कि उस शख्स की मौत का वक्त करीब है। अल्लाह ताला मेरे और आपके हाल पे रहम फरमाए। तो जो मेरा भाई या जो मेरी बहन ये ख्वाब देखे वो अल्लाह की राह में सदका करे, बेशक सदका आने वाली जो है मुसीबतों को टालता है। तो हज़रात गिरामी, ये था ख्वाब में खांसी करने से मुतल्लिक़ ख्वाब और उसकी मुख्तलिफ़ ताबीरें। उम्मीद करते हैं कि आपकी मतलूबा ताबीर जो है इस वीडियो में शामिल होगी, लेकिन अगर नहीं है तो आप ज़रूर लिखिए, हत्तुल इम्कान कोशिश की जाएगी कि हम वो आपको बताएं। तो जो हज़रात चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लें, घंटी का बटन दबा लें। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी किसी नए मौजू के साथ नई वीडियो में। दुआओं में याद रखिए। जज़ाकल्लाह।